देखो ये बंदा नमक की ढेरी फोड़ रहा था और तभी उसमें बड़ा सा हीरा निकलता है और हीरा देखकर हैरान हो जाता है। और तभी वहां ये दोनों लोग आते हैं और कहते हैं हाँ 2 मन नमक यहाँ से लेते हैं। और जैसे ही हीरा को देखते हैं तो कहते हैं वो देख क्या है। फिर कहता है लगता है पिंक नमक से हीरा निकल आया हेयर। ये इन्हें नमक दिखाने लगता है और ये इन दोनों को दूसरा नमक दिखाता है। और ये लोग कहते हैं नहीं हमें वो नमक चाहिए, जल्दी अपने मालिक को बुलाओ। और ये कहता है मालिक को तो पता ही नहीं है क्या करूं। और तभी वहां इसका मालिक आ जाता है और कहता है अबे तू दुकान छोड़कर यहाँ क्या कर रहा है। और ये कहता मालिक कस्टमर आए हैं, आपको ही बुलाने आया था। और ये लोग चले जाते हैं। और तभी ये कहता है हमें नमक का रेट बताओ। और ये सीधा 10,000 बताता है। और ये लोग आपस में बातें करने लगते हैं। कहते हैं अरे पूरे मार्केट में 600 रुपए मन चल रहा है। तभी ये कहता है अरे 600 वाले में हीरा भी तो नहीं होता। और ये पैसे दे देते हैं। कहते हैं जाके इनका मॉल लॉट करवा। और ये कहते हैं हम अपना मॉल लॉट कर लेंगे। और इसका मालिक पूछता है अबे क्या जादू किया है। फिर ये बताता है कि जो बाजार में नमक वाले लैंप बिकते हैं तो मैंने भी लैंप खरीद कर इन्हें चुना लगा दिया।